आज बहुत बारिश हो रहा था, मुझे बहुत ज़ोर से भूख लग गया, बाहर से कुछ ला भी नहीं सकती थी। तो मैंने बेसन का स्नैक्स बनाने के लिए 1 कप बेसन लिए, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक ऐड करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके मिक्स करेंगे। पैन में ½ टीस्पून ऑयल डाल दिए। आलू को मैंने गोल गोल चिप्स की तरह काट लिया था, इसे ऐड करूँगी, स्टेपनी ऐड करूँगी, इसे फैला देंगे। अब इसे पलट देंगे। अब इसे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। आप इसे टोमेटो केचप, हरी धनिया पत्ती की चटनी के साथ खा सकते हैं। जैसे ही रेडी हुआ, मेरी पड़ोसन चिंटू की मम्मी आ गई। उन्होंने खा करके बोले वाह बहुत टेस्टी है। मेरे लिए तो कुछ बचा ही नहीं, मैं भूखी रह गई।